आंबुलांस गाड़ी जबत है विपुल परिमाण कफ सिरप गिरफ हेले दुई अभियुक्त। बलांगीर सहर टाउन थाना निकटस्थ विशाल मेगामार्ट सम्मुख में एक आंबुलांस गाड़ी विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करिछि बलांगीर पुलिस। तेबे गिरफ होइतिबा अभियुक्त दुई जण हेउछन्ति स्थानीय शास्त्री नगर बबुल ओरफ हरिहर मिश्र एवं सुवर्णपुर जिला तरभा थाना अंतर्गत मेंढा गाँव राकेश ओरफ मिलू प्रधान। तेबे ही घटना रे 1800 बोतल कफ सिरप, एक आंबुलांस स्कूटी, 2टी मोबाइल फोन, 13टी एटीएम कार्ड आदि जबत करा जायथिबा जणा पड़िछे। गोटे गैंग एक्टिव होती बलांगीर जो माने कोडेन कफ सिरप रे दैट इज जो प्रोहिबिटेड सब्सटेंस अच्छे एनडीपीएस एक्ट रे से डीलिंग करछंती बिक्री करछंती एमती से खबर ऊपर हमारा बलांगीर टाउन पुलिस टीम एनफोर्समेंट कले ये विशाल मेगा टाउन आउटपोस्ट सामना रे तांको हमें धरलु से गोटे एम्बुलेंस गाड़ी हमें जबत कलु एंड गोटे हुंडई वर्ना गाड़ी जबत कलु से दीटा गाड़ी भितर हमको टोटल 1800 बॉटल्स कोडेन सिरप मिलला ता पाखरे किसी लाइसेंस नहीं इट इज अनरेगुलेटेड रे एमती सेलिंग पाई नेके जाउतला सेतरे दी जन को मैं अरेस्ट कलो एंड इन्वेस्टिगेशन चली टोटल आम पाखरे 360 ग्राम्स कोडेन सब 1800 बॉटल्स मिसिकी 360 ग्राम्स कोडेन सीज है आम एनडीपीएस 21B रे केस करूँ। तेरे खबर अनुसार गतकाली मध्याह्न स्थानीय ब्राह्मणपड़ा निकटरू टिटलागढ़ रोड पटे बेआईन भावे कफ सिरप चालाण हेउथिबा पुलिस खबर पाइथिला। तेबे योजना करी विशाल मेगामार्ट निकटरे एक आंबुलांस गाड़ी और 4 चक्किया कार गाड़ी को अटकाई जांच करिथिला। गाड़ी भितरे विपुल परिमाण कफ सिरप रहिथिबा जेतेबेले पुलिस देखिबा पाइला सेतेबेले सबु जबत करी थाना कोणा जाइथिला एवं अभियुक्त माननकु पुलिस गिरफ करिथिला। जबत होइथिबा कफ सिरप विंडेक्स कंपनी रो होइथिबा बेले यार बजार मूल्य आनुमानिक 5 लाख टंकार ऊर्ध्व हेबो बोली कहा जाउछि। एने सूचना दैछन्ति बलांगीर एसपी अभिलाष जी। बलांगीर सरचंद्र मिश्रଙ୍କ रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी। बेक पिठी अंटा आंठू आदि समस्त दरजर एकमात्र तैल श्री संजीवनी पेन रिलीफ ऑयल। श्री संजीवनी लगैले जमा बिंदीवनी। श्री संजीवनी पेन रिलीफ ऑयल हर दर्द को समझे, रखे सबका ख्याल।